हरे भरे जंगल में एक सुंदर मोर रहता था। जंगल बहुत शांत और मनमोहक था। ऊंचे ऊंचे पेड़ों पर रंग बिरंगे पक्षी चहकते थे। झरनों का पानी कलकल बहता था। फूलों से महकता वातावरण सबको आनंदित करता था। उस जंगल का मोर सचमुच अद्भुत था। उसके पंख इंद्रधनुष जैसे चमकते थे। जब वह पंख फैलाता तो ऐसा लगता जैसे धरती पर इंद्रधनुष उतर आया हो। जंगल के जानवर और पक्षी उसकी सुंदरता देखकर मंत्रमुग्ध हो जाते। सब उसकी तारीफ करते, लेकिन मोर को इससे घमंड हो गया। मोर अपनी सुंदरता पर बहुत गर्व करता था। वह सोचता था, मैं सबसे सुंदर हूँ, कोई भी मेरी बराबरी नहीं कर सकता। हर सुबह वह तालाब के पास जाता, पानी में अपनी परछाई देखकर खुश होता। वह अपने पंख फैलाकर नाचता, तालाब की लहरों में उसकी छवि चमकती। वह खुद से कहता, देखो मैं कितना सुंदर हूँ। धीरे धीरे उसका घमंड और बढ़ता गया। एक दिन मोर चिड़ियों के झुंड से मिला। चिड़िया मधुर स्वर में गा रही थी। उनकी तान से पूरा जंगल गूंज रहा था। मोर ने हंसकर कहा, तुम्हारे गाने अच्छे हैं, लेकिन मेरी सुंदरता के सामने तुम्हारी कोई कीमत नहीं। चिड़िया, असली महत्व तो अच्छे गुण और काम आने वाली चीजों का होता है। लेकिन मोर ने उनकी बातों पर ध्यान ही नहीं दिया। वह घमंड से सिर उठाकर वहां से चला गया। कुछ दिन बाद जंगल में सब जानवर इकट्ठे हुए। हाथी ने अपनी ताकत दिखाई, हिरण ने अपनी तेज दौड़ दिखाई, तोते ने अपनी मीठी बोली सुनाई, बंदर ने अपनी मजेदार कलाबाजी दिखाई। तभी मोर वहां आ पहुंचा। उसने सबके सामने पंख फैलाए और बोला, तुम सबके हुनर छोटे हैं। असल में सबसे बड़ा हुनर सुंदरता है, और वह सिर्फ मुझ में है। जब मैं नाचता हूँ पूरा जंगल देखता रह जाता है। जानवरों को उसकी बातें अच्छी नहीं लगी। सबने सोचा यह मोर घमंडी हो गया है, लेकिन किसी ने कुछ नहीं कहा। सब चुपचाप उसे देखते रहे। कुछ दिन बाद बरसात का मौसम आया। काले बादल छा गए, ठंडी हवा चलने लगी, पहली बूंदें जमीन पर गिरी। जंगल खुशियों से भर गया। मोर को बारिश बहुत पसंद थी। वह खुशी से झूम उठा। उसने पंख फैलाए और नाचने लगा। उसका नृत्य सच में अद्भुत था। जंगल के जानवर और पक्षी उसे देखने आए, लेकिन अचानक बारिश तेज हो गई। मोर पूरी तरह भीग गया। उसकी आवाज का वह बोला, कर कर। जानवर और पक्षी उसकी आवाज सुनकर हंस पड़े। हिरण बोला, देखो कितना सुंदर है, पर आवाज कितनी खराब। तोता बोला, भगवान ने सबको कुछ खास दिया है, हमें बोलने की शक्ति दी है, तुम्हें सुंदरता, लेकिन किसी पर घमंड करना सही नहीं। मोर को शर्मिंदगी हुई। उसने सिर झुका लिया, लेकिन उसका घमंड पूरी तरह टूटा नहीं। कुछ दिनों बाद शिकारी जंगल में आया। उसने जाल बिछाकर छोटे छोटे पक्षी पकड़ लिए। पक्षी डर के मारे रोने लगे। वे जोर जोर से मदद पुकारने लगे। मोर वहां पहुंचा। उसने सोचा, अब सबको बचाकर मैं हीरो बन जाऊंगा। उसने अपनी आवाज से मदद मांगनी चाहिए, लेकिन उसकी कर्कश आवाज किसी को सुनाई नहीं दी, बल्कि पक्षी और भी डर गए। तभी चिड़ियों का झुंड आया। उन्होंने अपनी मधुर आवाज में पुकार लगाई। पूरा जंगल उनकी आवाज से गूंज उठा। दूर दूर तक जानवर दौड़कर वहां आए। सबने मिलकर शिकारी का जाल फाड़ा। छोटे पक्षी आजाद हो गए। सभी ने चिड़ियों का धन्यवाद किया। मोर चुपचाप खड़ा रहा। उसकी आंखों से आंसू निकल आए। उसे अपनी गलती का एहसास हो गया। मोर बोला, अब सिर्फ सुंदरता ही सब कुछ नहीं होती, असली मूल्य गुणों और दूसरों की मदद करने में है। उस दिन के बाद मोर ने घमंड छोड़ दिया। वह सबके साथ मिलकर रहने लगा। धीरे धीरे सबने उसे माफ कर दिया। जंगल में फिर से खुशी और मेलजोल का माहौल बन गया।